अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल किचन विद हूर में आज आप लोगों के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव और हेल्दी रहने के लिए आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छे कहवे की रेसिपी लेके आई हूँ। ठीक है ना, ये इसको एक रेमेडी भी कह लें और एक रेसिपी भी कह सकते हैं इसको। ठीक है ना, रेमेडी इस तरह है कि ये हम देसी चीज़ों से तैयार करेंगे, इसके अंदर कुछ जड़ी बूटियाँ हैं वो ऐड करेंगे। ठीक है, और रेसिपी इस तरह की हम इसको पकाएंगे तो ये एक रेसिपी बन जाएगी। ठीक है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है, ये आपको मौसमी असरात से बचाएगी। ये जो मैं कहवे की आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ वीडियो, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और नीचे लाल बेल का बटन जो प्रेस किया करें, ये बिल्कुल फ्री है ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है और जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया है, मेरी वीडियो पसंद की है, मुझे कमेंट्स करते हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप फेसबुक से मेरी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप लिखेंगे फेसबुक के ऊपर किचन वुड लिखेंगे तो मेरा पेज ओपन हो जाएगा, तो उधर भी वीडियो अपलोड होती हैं, आप उधर से भी देख सकते हैं। अगर यूट्यूब से नहीं देखना चाहते तो आप वहाँ भी लिखेंगे किचन हूर, तो किचन हूर से भी आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। अब चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ, और रेमेडी कह लें इसे रेसिपी कह लें, दोनों चीज़ें हैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। बहुत ही इफ़ेक्टिव है और आपको तंदुरुस्त रखने के लिए मौसमी असरात से बचाएगा ये कहवा। ठीक है, सबसे पहले हम शुरू करते हैं इस कहवे से। ये कहवा जो मैंने बनाया है ये देखिए, ये बेहतरीन है। ये कहवा ये मैंने देखिए किससे बनाया है, सब्ज़ इलायची है, ठीक है, और ज़ीरे का, सब्ज़ इलायची ज़ीरे का। जब भी कुछ हम हैवी कुछ खा लेते हैं, ठीक है ना, तो हमें किसी चीज़ की ज़रूरत होती है कि जो हमारे खाने को डाइजेस्ट करे, ठीक है, और आपको भारीपन महसूस ना हो। ठीक है, तो आपको चाहिए कि आप ये वाला कहवा इस्तेमाल करें। ठीक है, एक तो ये खून की कमी को पूरा करेगा और दूसरा ये है कि ये आपके खाने को बहुत अच्छे से डाइजेस्ट करेगा। कुछ भी हैवी खा ली है, ठीक है, तो चाय या कोल्ड ड्रिंक पीने की ज़रूरत नहीं है, अब आपको ये कहवा पीना चाहिए। ये वो जो मैंने आप लोगों के साथ कहवा की वीडियो शेयर करनी है, ये कहवा आपने पीना है। ठीक है ना, इसको बनाने के लिए हमें क्या चीज़ें चाहिए, ये मेरे पास एक गिलास पानी था। ठीक है, फुल भर के एक गिलास पानी था। ठीक है, इसके अंदर मैंने इसी तरह एक चम्मच, छोटी चाय वाली चम्मच ज़ीरा और 2 अदद सब्ज़ इलायची, ठीक है, ये डाल दी। इसको चूल्हे को चला दिया, सॉस पैन के अंदर पानी डाला, पानी डाल के इसको उसके अंदर बॉयल आने लगा तो इसके अंदर ज़ीरा और इलायची डाल दी। बस एक दो और बॉयल आए तो इसको मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया। बस ज़्यादा नहीं पकाना, बस पानी फुल गर्म हुआ, उसके अंदर ज़ीरा और इलायची डाल दी, तो ये इसको कवर कर दिया। ठीक है, फिर उसके बाद आपने इसके अंदर क्या चीज़ ऐड करनी है, इसके बाद आपने जब कहवे को हम स्ट्रेन कर लेंगे, एक कप के अंदर निकाल लेंगे, तो इसके अंदर आपने गुड़ ऐड करना है। ये देखिए, आपने गुड़ ऐड करना है, चीनी या शक्कर वगैरह नहीं, गुड़ डालना है। गुड़ ही तो इस खाने का जो आपने खाया होगा उसको हल्कापन देगा और खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा आपका। और दूसरा ये है कि तो ये खून की कमी को पूरा करता है। ठीक है, बेहतरीन है। दूसरा ये है कि ये तो आपके वेट को कंट्रोल करेगा, आपके पेट में जो वेट है उसको बढ़ने नहीं देगा ये वाला कहवा। ठीक है, और ये है कि जो आपका वेट बढ़ा है उसको भी आहिस्ता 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 ये काम करना शुरू कर देगा अगर इसको आप मतवातर अपने इस्तेमाल में रखेंगे। ठीक है, एक कहवा तो ये हो गया। ठीक है, ठीक है, अब चलते हैं दूसरे कहवे की तरफ। ये जो मैं बनाने लगी हूँ, ये देखिए, अब ये जो दूसरा कहवा है ये हमने किससे तैयार किया है, जिसे तुलसी कहते हैं। ठीक है, तुलसी, या इसे पाकिस्तान में रेहान कहते हैं, इंडिया में इसको तुलसी बोलते हैं। ठीक है ना, और इसको बेज़ल भी कहते हैं, तुलसी, बेज़ल और निहान इसको कहते हैं। ठीक है ना, ये इसका कहवा है। ठीक है, इसको बनाने के लिए ये चाहिए एक छोटी चम्मच।
ठीक है, 1 छोटी चाय वाली चम्मच ड्राई किए हुए पत्ते हैं तुलसी के, ठीक है ना, इसे बेज़ल कहते हैं, ठीक है ना, रेहान, पाकिस्तान में इसको रेहान कहते हैं, ठीक है ये, और 1 इंच का अदरक का टुकड़ा और साथ में 2 अदद काली मिर्च है, ठीक है। अब उन्हें क्या करना है, 1 कप पानी लेना है, ठीक है, चूल्हे के ऊपर रखा, सॉस पैन के अंदर डाला और उसके अंदर पानी डाला, पानी डाल के उसको एक बॉयल आया पानी को, उसके बाद आपने क्या करना है, इसके अंदर अदरक, काली मिर्च और तुलसी ये इकट्ठा डाल दिया, 2 बॉयल आए, ठीक है, और उसको कवर कर दिया, 5-10 मिनट ऐसे पड़ा रहने दे, नीचे से फ्लेम ऑफ कर दे, तो ये आपका बेहतरीन सा, ये देखिए तुलसी का ना कावा तैयार हो जाएगा, ठीक है। अब थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन तुलसी के बारे में, ये तुलसी क्या करती है, तुलसी के क्या फ़ायदे हैं, आप लोगों के साथ थोड़ा सा शेयर करना चाहती हूँ, अगर किसी को नहीं पता तो उसको भी पता चल जाए। ये दिल के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, तुलसी जो है ये हमारे दिल के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तुलसी दिल को ना बहुत ही ताकत देती है, ये हिफाजत देती है हमारे दिल को, और ब्लड प्रेशर को कम करती है, ये बहुत ही अच्छा है। ये जरासीम का खात्मा करती है तुलसी, ठीक है। तुलसी फेफड़ों को मुतासर होने वाले जरासीम से भी बचाती है, ठीक है। तुलसी जो है ये दिमाग के लिए भी बेहतरीन है, और बाहर के लिए तो इसका कावा बेहतरीन है। जब भी बाहर आपको लगे कि थोड़ा सा हल्का सा टेम्परेचर हो रहा है तो आपने उसी वक्त ये कावा बना के ना थोड़ा सा, और इसके साथ जो भी आप मेडिसिन लेना चाहते हैं, कोई भी टैबलेट लेते हैं या सिरप वगैरह बाहर के होते हैं, ठीक है, तो आप इसके साथ वो लें तो इंशाल्लाह बहुत ही जल्दी फ़र्क पड़ जाता है, ठीक है, ठीक है। यह दिमाग के निज़ाम को बेहतरीन करता है, बेहतरीन है, ठीक है। ये गठिया और जोड़ों के दर्द और सोजश के लिए बेहतरीन है, ठीक है। ये तुलसी शुगर के लिए मुफीद है, तुलसी खून में शुगर की मकदार को बराबर रखती है। इसमें इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि इंसान गिन नहीं सकता। तो अल्लाह ताला ने इतनी बेहतरीन सी हमें नेमत दी है, तो इससे ना बेनिफिट हमें लेना चाहिए, ठीक है। तो इसका कहवा भी अब बना के अब आप पी सकते हैं, ठीक है ना, ये बेहतरीन है आप लोगों के लिए। अब मैं आपको बताती हूँ एक दूसरा कहवा है, ये देखें, इस्तोहदूस, ये देखें, ये ड्राई फॉर्म में इस तरह का होता है, ये देखें, पंसार से आसानी से ये मिल जाता है, ये देखें कुछ इस तरह से होता है ये इस्तोहदूस, ठीक है। ये बेहतरीन है जिनकी दिमाग की कमज़ोरी है, ठीक है, नींद अच्छे से नहीं आती, ठीक है, रिलैक्स नहीं होते वो लोग, ये उन लोगों के लिए बेहतरीन है। आप इसको बाकायदगी से अपने इस्तेमाल में रखेंगे तो इंशाअल्लाह ये जो आपका मसला है दिमागी कमज़ोरी या फिर नींद नहीं आती, ठीक है, ये उन लोगों के लिए बेस्ट है। अगर किसी को नज़ला ज़ुकाम है तो उसके लिए तो बेस्ट है, ये नज़ले ज़ुकाम के लिए, ये निसियान के लिए इस्तेमाल होता है, ये बहुत सी अमराज के लिए इस्तेमाल होता है इस्तोहदूस, ठीक है, दिमाग को ताकत देता है, ठीक है। और इस्तोहदूस ज़्यादातर दिमाग है ही ज़्यादातर ना दिमाग के लिए, और नसाबी अमराज जैसे फालज, लकवा, सर्दी, नज़ला ज़ुकाम, और बेहतरीन है ये कावा, ठीक है। आप इसको अपने इस्तेमाल में ज़रूर रखें। अगर आप ये कावा पीना चाहते हैं तो बेस्ट है, हर चीज़ के लिए आपके लिए बेस्ट है ये कावा, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ लास्ट कावा जो मैं बताने लगी हूँ आप लोगों के साथ,